हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है लक्की जहांगीर और मैं एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल जीके विद लक्की के अंदर। जैसा कि आप लोगों को पता है, जे वालों के जो लाइव टेस्ट है वो स्टार्ट हो गए। कुछ स्टूडेंटों की एग्ज़ाम कल है इसलिए वो आ नहीं सके। जिनके एग्ज़ाम परसों या उसके अगले दिन है उन सभी का टेस्ट वो इंतज़ार कर रहे हैं। मैं आप लोगों के सामने लेके चल रहा हूँ उनके साथ। रेडी सभी, स्टार्ट। चलने दीजिए। अगर आप लोगों के कोई दोस्त, कोई मित्र, कोई भाई अगर एलडीसी, आरएस, एमएसएसबी के अगर टाइपिंग करना चाहता है और वो चाहता है कि अगर 100 में से 100 मार्क्स, तो आप तिरुपति एंटरप्राइजेज़ के साथ जुड़कर अपने सपनों को ज़रूर साकार कर सकते हो। क्योंकि उसके अंदर हम हमारी तरफ से जी जान लगा देंगे। सामने वाले स्टूडेंट के अगर 100 है तो 100 मार्क्स का टारगेट रखेंगे। उसमें एफिशिएंसी की हमारी गारंटी है। उसमें तो 50 में से 49.9 भी नहीं आएंगे। रही बात टाइपिंग की, तो उसके अंदर हम टाइम जितना बताएंगे उतना टाइम दीजिए, नंबर उतने वो बताएंगे उतने देंगे। और अगर कोई स्टूडेंट ये चाहता है कि अगर कोई स्टेनो भी करना चाहता है, इंग्लिश हो या हो हिंदी में ऋषि और जेल दोनों प्रणाली में यहाँ से अपनी स्टेनो की जो सपना है वो भी अपना पूरा कर सकता है। उसके लिए यहाँ पर आइए तिरुपति एंटरप्राइजेज़ में, और आप लोग जो अनुभवी टीचर हैं उनके सानिध्य में रहकर स्टेनोग्राफर भी बन सकते हो। 3 मिनट और है।
30 सेकंड हो रहे हैं। पाँच, 4, 3, 2, 1 स्टॉप। जो भी गलत हुए हैं उनको हटा दीजिए। कितने आए? 2500 शाबाश शाबाश। कितने हैं? 2619 2415। अरे वाह। 2320 और बढ़िया। कितने हैं? 1775 शाबाश। पहले कितने आ रहे थे? 1500-1600 के समथिंग देना वो है ना। आओ कितने हैं? 1809। अरे वाह। 1300-1400 के समथिंग होंगे, मैक्सिमम 1500 थे हमारे, है ना। बहुत बढ़िया, फ़र्क पड़ गया ना।